बुखारी शरीफ के अंदर है। जुरेज नामी एक शख्स है, बनी इसराइल में बहुत इबादत करने वाला, बहुत जाहिद, बड़ा बड़ा अल्लाह वाला। एक मौके पर उसकी माँ गई खाना लेकर के, उसने कोई जवाब, माँ कह रही है जुरेज जुरेज दरवाजा खोलो, और जुरेज इबादत में लगा हुआ है और अल्लाह से कह रहे ला इधर मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ, उधर मेरी माँ, मैं तो तेरी इबादत करता रहूँगा, मैंने जवाब देता। माँ कहते कहते थक गई, जुरेज खोलो खोलो, वो नहीं खोल रहा है। आखिर में बद्दुआ दे करते हटी, कहा कि अय अल्लाह जब तक ये जुरेज किसी जानिया का मुंह ना देख ले इसको मौत ना आए। चुनाचे हुआ क्या, बुखारी शरीफ के अंदर है कि उसी जंगल के अंदर एक चरवाहा था जो जानवरों को अपना चरा रहा था, उसका ताल्लुक किसी लड़की से हो गया, इश्क हो गया। बात आगे बढ़ी और मामला हुआ उसके हमल ठहर गया, जब उसने बच्चा जन्म दिया तो सारे रिश्तेदार इकट्ठा हो गए, अरे ये किसका बच्चा है, कहां से लेकर के आ गई, कौन है इसका बाप। उसने अपने आशिक को बचाने के लिए उस जाहिद का नाम ले लिया, जुरेज का नाम ले लिया कि वो जो जंगल में इबादत करता है उसका बच्चा है। चुनाचे हदीस में लोग कुल्हाड़ी लेकर के डंडे लेकर के उसके इबादत खाने में पहुंच गए कि जुरेज खोलो दरवाजा, खोल दरवाजा, उसने नहीं खोला, हत्ता के दरवाजों को तोड़ना शुरू कर दिया, मजबूर होकर के वो बाहर आया। लोगों ने कहा ये कौन है, इसका बाप तू है, ये कह रही है कि ये बच्चा तेरा है। साहिब था, इबादत गुजार था, अल्लाह का नेक, उसने उसके पेट पर उंगली मारी कि यही लड़का बताएगा कि मेरा बाप कौन है। चुनाचे उसने उस बच्चे के पेट पर उंगली मारी और उस बच्चे ने माँ की गोद में रहते हुए बड़े बच्चों की तरीके से बोल के बताया कि मेरा बाप ये चरवाहा है। उसकी जान बच गई। फरमाते देखो माँ की बद्दुआ का असर ये है कि जुरेज ने जानिया का मुंह देख लिया, और मुस्लिम शरीफ के अंदर ये अल्फाज मौजूद है कि अगर ये माँ बद्दुआ दे देती कि जब तक जिना ना करे तुझको मौत ना आए, तो यकीनन ये जिना करके दुनिया से जाता। चाहते हैं तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जमीयत उलमा हिंद जिंदाबाद, जमीयत उलमा बिहार, जमीयत उलमा अररिया, जमीयत उलमा जोगी, जमीयत उलमा पलासी, जमीयत उलमा सिद्दी, खानवाद शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना सैयद अजहर मदनी, माशाल्लाह सब लोग बेदार हैं और बेदार मगजी का भी सबूत पेश करें। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. وعن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احضر المنبر فحضرنا فلما ارتقى درجة قال آمين فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمين فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمين فلما فرغ نزل عن المنبر قال فقلنا يا رسول الله سمعنا اليوم منك ما لم نكن نسمعه قال إن جبرائيل عرض لي فقال بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له فقلت آمين فلما رقيت الثانية قال بعد من ذكرت عنده فلم يصلي عليه فقلت آمين فلما رقيت الثالثة قال بعد من أدرك والديه الكبر أحدهما أو عندهما فلم يدخلاه الجنة فقلت آمين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم صدر جلسہ حضرات علماء کرام اور اس جلسے میں موجود تمام معزز بزرگوں قرب و جوار سے آئے ہوئے مہمانان مکرم سب سے پہلے میں جمعیت علماء ضلع ارریہ کے تمام اراکین اور تمام یونٹوں کو جنہوں نے اس جلسے کو بنانے اور سوارنے میں محنت کیے کوششیں کیے ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کے اس جلسے کا ایک اہم ترین عنوان ہے اصلاح معاشرہ آپ کے اناؤنسر صاحب نے مجھے اور جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکریٹری جناب مفتی معصوم ثاقب صاحب دونوں کو وقت کے اندر اس طرح باندھ دیا ہے کہ اس وقت کوئی لمبی چوڑی گفتگو کرنے کا موقع نہیں ہے. میں نے آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی نے تین باتوں کی طرف اشارہ فرمایا اور وہ اشارہ بھی بڑے عجیب و غریب انداز میں. اس حدیث کے راوی ہیں حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ. فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تشریف لائے اور سیدھے منبر کے پاس آ گئے جہاں جمعے کے دن خطبہ دیا کرتے تھے. اللہ کے نبی نے وہیں کھڑے ہو کر کے آواز لگائی، اے لوگوں منبر کے قریب آ جاؤ. جتنے صحابہ کرام کونوں میں بیٹھے ہوئے تھے، مسجد میں ادھر ادھر بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے نبی کی آواز سن کر کے منبر کے قریب آ گئے. اللہ کے نبی جب تمام صحابہ کرام آ گئے تو منبر پر چڑھے، پہلی سیڑھی پر قدم رکھا، زور سے کہا آمین، پھر دوسری سیڑھی پر قدم رکھا، پھر کہا آمین، پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا، پھر کہا آمین. صحابہ کرام بیٹھے ہوئے دیکھ رہے کہ اللہ کے نبی چڑھتے چلے جا رہے ہیں اور آمین کہتے چلے جا رہے ہیں. ماجرا کیا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اللہ کے نبی نیچے اترے تو صحابہ نے پوچھا
کہ اے اللہ کے نبی سمعنا اليوم منك ما لم نكن نسمعه، اے اللہ کے نبی آج تو ہم نے آپ سے ایسا عمل دیکھا ہے کہ آج سے پہلے تو کبھی نہیں دیکھا تھا، آپ نے آمین کیوں کہا ہے؟ اللہ کے نبی نے سب بتایا، فرمایا کہ جبریل امین میرے پاس آئے، جب میں نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو جبریل امین نے آ کر بد دعا دی، فرمایا کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو وہ انسان کہ جس نے اپنی زندگی میں رمضان کا مہینہ پایا اور روزہ نہ رکھا، راتوں کو عبادت نہ کیا، اللہ سے اپنی مغفرت کی بھیک نہ مانگی، اور وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو وہ انسان. کیا مطلب؟ یعنی رمضان کا وہ مبارک مہینہ جہاں اللہ جہنم کے سارے دروازوں کو بند کر دیتا ہے، جنت کے سارے دروازوں کو کھول دیتا ہے، اللہ کے رحمت کی برسات ہوتی ہے دن اور رات کے اندر. وہ بدنصیب انسان رمضان کے مہینے میں دنوں کو روزے نہ رکھ کر کے جانوروں کی طرح کھاتا رہا اور راتوں کو سوتا رہا، اپنے مغفرت کی بھیک نہ مانگی، اللہ کی رحمت سے دور ہو وہ انسان. جبریل امین نے یہ دعا دی، بد دعا دی، اللہ کے نبی نے فوراً اس پر آمین کہا. پھر دوسری سیڑھی پر قدم رکھا، اللہ کے نبی فرماتے جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا پھر جبریل امین نے بد دعا دی، فرمایا کہ اے اللہ کے نبی وہ انسان جس کے سامنے آپ کا نام مبارک لیا جائے اور وہ آپ پر درود نہ پڑھے، اس سے بڑا بدنصیب انسان کوئی نہیں ہے، اللہ کی رحمت سے دور ہو وہ انسان. کیا آپ کا نام آئے، آپ تو محسن انسانیت ہے، آپ کا نام آ رہا ہے اور اس کی زبان گونگی ہو گئی، آپ پر درود نہیں پڑتا ہے، اس سے بڑا بدنصیب اللہ کی رحمت سے دور کوئی انسان نہیں ہے. اس پر اللہ کے نبی نے فوراً آمین کہا. اللہ کے نبی پر درود پڑھنا یہ بنیادی چیز ہے اور تمام عبادات میں ایک بڑی اور بنیادی عبادت ہے، جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ اے لوگوں اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر رحمت اور دعاؤں کی برسات کرتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی اپنے نبی پر درود و سلام پڑھا کرو. اور عبادتوں کی طرح نہیں، اہمیت دی اس کو. نماز کا مسئلہ آیا، قرآن نے کہا نماز قائم کرو. زکات کا مسئلہ آیا، زکات دو. روزے کا معاملہ آیا تو کہا روزے رکھو. حج کا معاملہ آیا تو حج ادا کرو. لیکن جب درود کا مسئلہ آیا تو اللہ پہلے اپنی طرف اور اپنے مقرب ترین فرشتوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور پھر حکم کرتے ہیں کہ اے ایمان والو تم بھی نبی پر درود و سلام پڑھو. اس کا مطلب یہ کہ درود و سلام بڑی اہم ترین عبادت میں سے ہے. اللہ کے نبی پر درود پڑھنے والا فرماتے کہ اگر میری قربت چاہتے ہو قیامت کے دن، قریب رہنا چاہتے ہو، میرے ہاتھوں سے جام کوثر پینا چاہتے ہو، میری شفاعت سے میسر ہونا چاہتے ہو، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ قریب مجھ سے وہ انسان ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرتا تھا. دنیا میں، دنیا میں کثرت سے درود پڑھنا. کیوں؟ اس لیے کہ تم یہاں درود پڑھو گے. اللہ کے نبی فرماتے ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام،
कि अल्लाह की जमीन पर फरिश्ते घूमते रहते हैं। उसका काम ये कि जो आदमी मर्द हो या औरत अल्लाह की जमीन पर कहीं भी दुरूद पढ़ता है उस दुरूद को अपने हाथों में लेते हैं और अल्लाह के नबी के दरबार में जाते हैं और वहां पेश करते हैं कि आए अल्लाह के नबी, आपका फन उम्मती जिसका नाम ये है और उसके बाप का नाम ये है, उसने आप पर दुरूद पढ़ाए। अल्लाह के नबी उसको जवाब देते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर मेरी कब्र पर आकर के कोई दुरूद पढ़ता है तो समीतु, मैं उसको सुनता हूँ और जवाब देता हूँ, और अगर दूर से पढ़ता है तो उबलिगतु, वो दुरूद मुझ तक पहुँचाया जाता है और मैं उसका जवाब देता हूँ। इसलिए नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कसर से दुरूद पढ़ना चाहिए। दुरूद की बरकतें। अल्लाह के नबी ने फरमाया मन सल्ला अलैया वाहिदा सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो अल्लाह के नबी पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। फिर फरमाया वो मन सल्ला अलैया वाहिदा हुत्तत अन्हु अशरा खतियातिन, जो एक मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह उसके 10 गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। फिर बस नहीं, फरमाया जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमा देते हैं। यह अल्लाह की तरफ से इनाम है दुरूद पढ़। और एक हदीस में तो हद ही हो गई। अल्लाह के नबी ने मौजमुल कबीर तबरानी की उसमें एक हदीस नकल किया है, फरमाते मन सल्ला अलैया वाहिदा सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। फिर फरमाया वो मन सल्ला अलैया अशर सल्लल्लाहु अलैहि मिया, और जो शख्स मुझ पर 10 मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह उस पर 100 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। अभी भी बस नहीं, फिर फरमाया वो मन सल्ला अलैया मिया, और जो शख्स रोज आना मुझ पर 100 मर्तबा पाबंदी के साथ दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह के नबी फरमाते 3 इनाम मिलता है। वो इनाम क्या है? फरमाते कतब अल्लाह बैना अइनैहि बराअतन मिनन निफाक, 100 मर्तबा दुरूद पढ़ेगा तो अल्लाह उसके दोनों आंखों के दरमियान माथे पर ये लिख देते हैं कि ये आदमी मुनाफिक नहीं हो सकता है, ये सच्चा पक्का मुसलमान है, ये तो मेरे नबी पर दुरूद पढ़ा करता था, मेरे महबूब का नाम लेवा था। और फिर फरमाया वो कतब अल्लाह बैनाई नहीं बराअत मिनन नार, अल्लाह दोनों आंखों के दरमियान ये भी लिख देते हैं कि यह आदमी जहन्नम की आग से महफूज रहेगा, क्योंकि ये तो मेरे महबूब पर दुरूद पढ़ा करता था। फिर तीसरा इनाम, फरमाया 100 मर्तबा दुरूद पढ़ो, सोने से पहले पहले 100 मर्तबा दुरूद पढ़ करके सोने की आदत डालो। क्या होगा तीसरा इनाम? अस्कनहुल्लाहु यौमल क़ियामति मा शुहदा, अल्लाह इस 100 मर्तबा दुरूद की बरकत से उस आदमी को क़यामत के दिन शहीदों के साथ रखेंगे, शहीदों का अज्र उसको अता किया जाएगा, शहीदों का मकाम और शहीदों की मंजिल और शहीदों का घर उसको अता किया जाएगा। क्यों? ये 100 मर्तबा दुरूद की बरकत से। इसलिए मेरे भाई अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह के नबी पर कसरत से दुरूद पढ़ो, और जो न पढ़े वो दुनिया में सबसे बड़ा बखील आदमी और अल्लाह की रहमत से दूर माना जाएगा। फिर तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा, फिर फरमाया कि जिब्रील अमीन आए और बद्दुआ दी, और ये बद्दुआ तो बड़ी खतरनाक है हर जवान के लिए, हर इंसान के लिए। फरमाया कि अल्लाह की लानत हो
अल्लाह की रहमत से दूर हो वो इंसान जिसने अपनी जिंदगी में बूढ़े माँ बाप को पाया और उनकी खिदमत करके वो जन्नत न हासिल कर सका। अल्लाह की लानत हो ऐसे इंसान पर। इधर देखो, अल्लाह की लानत हो जिस इंसान को जिंदगी में बूढ़े माँ बाप की दौलत मिली और वो उनकी खिदमत करके जन्नत को ना पा सका। अल्लाह की लानत हो ऐसे इंसान पर। माँ बाप तो अल्लाह की नेमत है जिसके बारे में कुरान ये ऐलान कर रहा है कि अगर ये बूढ़े माँ बाप तुमको मिले तो फला तकुल लहुमा उफ, पांच बातों की तरफ इशारा फरमाया। फरमाया कि देखो उफ न कहना इनको। क्या मतलब? यानी कोई ऐसा लफ्ज ना इस्तेमाल करना जिससे इनकी इज्जत नफ्स पर आंच आ जाए, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। एक चीज। फिर कुरान फरमाया, कुरान में वला तनहरहुमा, अय जवानों इन बूढ़े माँ बाप को छिड़कना मत, जुबान में सख्ती मत लाना। वकुल लहुमा कौलन करीमा, और जब बोलना तो इंतहाई नरम लहजे में, इंतहाई नरमी के साथ इनसे गुफ्तगू करना, कोई सख्त कलामी मत करना। ये कुरान कह रहा है। फिर फरमाया वफिद लहुमा जनाह अज़्ज़ुल, ऐ लोगों खबरदार अपनी जवानी की मस्ती में आकर के, अपने बदन की ताकत में चूर हो करके, अपनी दौलत में चूर हो करके तुम अपने बाजुओं को सख्त मत करना। हमेशा नर्म रहना, आजजी और इंकिसारी के साथ इनके सामने खड़े होना, कोई सख्ती नहीं होनी चाहिए। और फिर फरमाया वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और जब जुबान खोलना तो ये दुआ करना कि आए परवरदिगार आलम मेरे इन बूढ़े माँ बाप पर रहम फरमा जिस तरीके से बचपन में इन लोगों ने मेरे हाथ पर रहम फरमाया। ये माँ बाप की हैसियत है जिसे आज हमने लावारिसों की तरह हर घर के अंदर एक कोने में डाल दिया है और अपने बीवी और बच्चों में मस्त हो गए और बूढ़े माँ बाप की हैसियत को हमने खो दिया है। अल्लाह के नबी का इरशाद है, फरमाया रिदल रब्बी फी रिदल वालिद व सख्तुर रब्बी फी सख्तिल वालिद, ऐ लोगों अगर ये माँ बाप तुझसे राजी हैं तो समझ ले तेरा अल्लाह भी तुझसे राजी है, और अगर ये माँ बाप नाराज हैं तो समझ ले कि तेरा अल्लाह भी तुझसे नाराज है। ये दुनिया में कसौटी है, ये आला है इस बात का कि अगर अल्लाह तेरा राजी है तो समझ रहे उसी बुनियाद पर राजी होगा कि दुनिया में तेरे माँ बाप तुझसे राजी रहे, और अगर माँ बाप नाराज है तो समझ ले तेरा अल्लाह भी तुझसे नाराज होगा। इसलिए माँ बाप की बड़ी हैसियत है। अल्लाह के नबी के पास एक सहाबी आए कि ऐ अल्लाह के नबी, मैं हुस्न सुलूक का मामला करना चाहता हूँ, किसके साथ करूँ? फरमाया अपनी माँ की खिदमत कर। फिर उसके बाद फिर फरमाया अपनी माँ की खिदमत कर कि ऐ अल्लाह के नबी, उसके बाद फरमाया अपनी माँ की खिदमत कर, तो फिर उसके बाद थुम्मा अबा का फा अदना का अदना, अपने बाप की कर। बाप नहीं है तो और दूसरे आइज़ा हैं, चचा हैं, ताए हैं, उनकी खिदमत कर। माँ का हक तीन दर्जा बलंद फरमाया। देखो गौर करो, कुरान कहता है माँ का तीन दर्जा ज्यादा है, कोई मर्द उस अमल के अंदर शरीक नहीं हो सकता। कुरान कहता है हमलत उम्मुहु कुरहा वहम वजातु कुरहा वहम्लुहु वफिसालुहु थलाथून शहरा। देखो तुम्हारी माँ ने 9 महीना पेट में रख करके तुमको तमाम तकलीफें सही हैं कि जिस तकलीफ में कोई मर्द हब्बा बराबर शरीक नहीं हो सकता है। वो तकलीफ है, दर्द हो रहा है, पेन किलर दवाएं नहीं खा सकती,
डॉक्टर कहता अगर खा लिया तो बच्चे की जिंदगी पर असर पड़ेगा, माँ तड़प रही है सारी रात दर्द में दर्द, लेकिन कोई चारा नहीं है। फिर फरमाया ववदात हूँ कुरहा, देख तेरी माँ ने 9 महीना थक थक करके तुझको पेट में रखा और फिर तुझको चना, और चलने में कितनी तकलीफें बर्दाश्त की उसका तसव्वुर नहीं। सारे आइज़ा बार खड़े मिठाई लिए हुए, तेरी माँ तुझको जन्ने में तड़प रही है और अगर देर हो गई तो अपनी जिंदगी को दाव में लगा करके अपना पेट को चाक करवा दिया तेरी जिंदगी के खातिर, कोई उसमें शरीक नहीं है, ये माँ का दर्जा है। फिर फरमाया देख वो हमलू वो फिसालू फलासू नशारा, तेरी माँ ने तुझको 2 साल तक अपनी छाती से लगा करके जिस्म का जौहर दूध की शक्ल में तुझको पिलाया और कोई ऐसी चीज नहीं खाई जो उसको पसंद थी, लेकिन खतरा था कि कहीं दूध में कमी ना हो जाए, 2 साल तक कुछ नहीं खाया, ये माँ का दर्जा है। अल्लाह के नबी फरमाते अपनी माँ की खिदमत कर, माँ की खिदमत कर, माँ की खिदमत, माँ का दर्जा बहुत बुलंद है। माँ बाप तो अल्लाह की नेमत है, जिसको मैसर आ जाए तो वो बहुत बड़ी दौलत है। अल्लाह के नबी फरमाते इन्नल्लाह यज़ीदु फी उम्रि रजुल बिबर वालिदैही, अल्लाह ताला माँ बाप के साथ हुस्न सलूक और खिदमत और मोहब्बत की बुनियाद पर इंसान की जिंदगियों में बरकतें पैदा फरमा देता है, और ये माँ बाप की नेमत। अल्लाह के नबी फरमाते मा मिन वलदिन बारिन यंदुरु इला वालिदैहि नज़रत रहमतिन इल्ला कतबल्लाहु लहू बिकुल्ली नज़रतिन हज्जतिन मबरूरा, फरमाया कि जो नेक साले खिदमत गुजार हुस्न सलूक और मोहब्बत करने वाला लड़का अगर अपने बूढ़े माँ बाप पर एक मर्तबा मोहब्बत की निगाह डाल ले तो हर निगाह के बदले अल्लाह हज मकबूल का सवाब आता फरमाते हैं, हज मकबूल का सवाब। सहाबी को बड़ी हैरत हुई कि एक निगाह के बदले हज मकबूल का, सहाबी ने पूछा ए अल्लाह के नबी हम तो बार बार देखते हैं, क्या 100 मर्तबा अगर निगाह डाले तो 100 मर्तबा हज मकबूल का सवाब मिलेगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया हाँ, अल्लाहु अकबर व अतयबु, अल्लाह बहुत बड़ा है, पाक और साफ है, अगर तुम 100 मर्तबा दिन भर में अपनी माँ बाप को मोहब्बत के साथ देखोगे तो 100 मर्तबा अल्लाह ताला हज मकबूल का सवाब अता करेगा। ये माँ बाप की दौलत है, इन माँ बाप की खिदमत करो, अगर नहीं करोगे तो याद रखो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हुमा जन्नतु का वनारू का, ये माँ बाप तो तेरी जन्नत भी है और तेरा दोजख भी है, चाहे तो खिदमत करके जन्नत ले ले और चाहे नाफरमानी करके तू जहन्नम को खरीद ले, ये इनके पाँव के नीचे जन्नत भी है और दोजख भी है। अल्लाह के नबी फरमाते वो बदनसीब है वो इंसान जो माँ बाप को सताए तकलीफ पहुँचाए, क्यों? इसलिए अल्लाह के नबी से सवाल किया गया कि अल्लाह के नबी ये बताइए गुनाह बड़े गुनाह कौन कौन से हैं, तो उसमें एक गुनाह बतलाया कि उकूकुल वालिदैन, माँ बाप की नाफरमानी करना महापाप है, बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है, उसकी बख्शिश नहीं हो सकती। अल्लाह के नबी ने फरमाया सारे गुनाह माफ हो जाएंगे लेकिन माँ बाप को तकलीफ पहुँचाने का गुनाह माफ नहीं हो सकता, इल्ला ये कि अल्लाह दुनिया ही में जिंदगी में उसको दिखला दे कि तूने अपने माँ बाप को सताया था, आज तेरी औलाद तुझको सता रही है, नकद बदला मिलता है। इसलिए मेरे भाई माँ बाप को तकलीफ पहुँचाना ये समझ लो
कि वो इंसान मुआशरे का सबसे बड़ा बदनसीब इंसान है। एक लंबी हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी ने 15 अलामतें बतलाई हैं अल्लाह के अजाब की। उसमें फरमाया कि अतार रजुल ज़ौजतहु वअक्का उम्मुहु वबर सदीकहु वजफा अबा। फरमाया जब ऐसे हालात आ जाए, ऐसे बदनसीब लोग पैदा होने लगे, माशरा इतना तबाह बर्बाद हो जाए कि जवान आदमी अपनी बीवी के कहने में आकर के बूढ़ी माँ को लात मार दे। इधर माँ ने, बीवी ने कुछ कान में कहा और जाकर के माँ पर बरस पड़ा। और जब ऐसे हालात आ जाएं कि लोग दोस्तों के कहने में आकर के अपने बूढ़े बाप को छोड़ दें, तो अल्लाह के नबी ने इस हदीस के आखिर में फरमाया فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا أَمْرًا أَوْ خَسْفًا أَوْ مَسْخًا أَوْ قَذْفًا। अब इंतजार करो, आसमान से आग की बारिश होगी, जमीन फटेगी, जिंदा दफन किए जाओगे और तुम्हारी सूरतें सूअर और कुत्तों जैसी हो जाएगी। और दूसरी हदीस में फरमाया कि अल्लाह का अदाब दुनिया में इस तरीके से आएगा जैसे तस्वीर का धागा टूट जाए, दाने बिखर जाते हैं। इतना गुस्सा है अल्लाह को माँ बाप की नाफरमानी करने वाला। जो माँ बाप तेरे लिए दुनिया में आने का जरिया बने, आज तूने उन माँ बाप को छोड़ दिया, अल्लाह को इस पर बहुत गुस्सा आता है, बहुत गुस्सा आता है। एक हदीस बुखारी शरीफ के अंदर है, जुरेज नामी एक शख्स है, बनी इसराइल में बहुत इबादत करने वाला, बहुत जाहिद, बड़ा बड़ा अल्लाह वाला। एक मौके पर उसकी माँ गई खाना लेकर के, उसने कोई जवाब, माँ कह रही है जुरेज जुरेज दरवाजा खोलो, और जुरेज इबादत में लगा हुआ है और अल्लाह से कह रहे हैं ला इधर मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ, उधर मेरी माँ, मैं तो तेरी इबादत करता रहूँगा, मैंने जवाब देता। माँ कहते कहते थक गई, जुरेज खोलो खोलो, वो नहीं खोल रहा है। आखिर में बद्दुआ दे करते हैं कहा कि अय अल्लाह जब तक ये जुरेज किसी जानिया का मुंह ना देख ले इसको मौत ना आए। सुना जब हुआ क्या, बुखारी शरीफ के अंदर है कि उसी जंगल के अंदर एक चरवाहा था जो जानवरों को अपना चरा रहा था, उसका ताल्लुक किसी लड़की से हो गया, इश्क हो गया, बात आगे बढ़ी और मामला हुआ उसके हमल ठहर गया। जब उसने बच्चा जन्म दिया तो सारे रिश्तेदार इकट्ठा हो गए, अरे ये किसका बच्चा है, कहां से लेकर के आ गई, कौन है इसका बाप। उसने अपने आशिक को बचाने के लिए उस जाहिद का नाम ले लिया, जुरेज का नाम ले लिया कि वो जो जंगल में इबादत करता है उसका बच्चा है। चुनांचे हदीस में लोग कुल्हाड़ी लेकर के, डंडे लेकर के उसके इबादत खाने में पहुंच गए कि जुरेज खोलो दरवाजा, खोल दरवाजा, उसने नहीं खोला, हत्ता के दरवाजों को तोड़ना शुरू कर दिया, मजबूर होकर के वो बाहर आया। लोगों ने कहा ये कौन है, इसका बाप तू है, ये कह रही है कि ये बच्चा तेरा है। साहिब था, इबादत गुजार था, अल्लाह का नेक, उसने उसके पेट पर उंगली मारी कि यही लड़का बताएगा कि मेरा बाप कौन है। चुनाचे उसने उस बच्चे के पेट पर उंगली मारी और उस बच्चे ने माँ की गोद में रहते हुए बड़े बच्चों की तरीके से बोल के बताया कि मेरा बाप ये चरवाहा है। उसकी जान बच गई। फरमाते देखो माँ की बद्दुआ का असर ये है कि जुरेज ने जानिया का मुंह देख लिया। और मुस्लिम शरीफ के अंदर ये अल्फाज मौजूद है कि अगर ये माँ बद्दुआ दे देगी कि जब तक जिना ना करे तुझको मौत ना आए, तो यकीनन ये जिना करके दुनिया से जाता। ये माँ की बद्दुआ का असर है। अल्लाह के नबी के जमाने में सहाबी के मौत का वक्त है, कलमा नसीब नहीं हो रहा है,
صحابی رسول ہیں، اللہ کے نبی وہاں موجود ہیں، جب تک کہ ماں نے معاف نہیں کیا ان کی زبان سے کلمہ نصیب نہیں ہوا، اور جیسے ہی معاف کیا فوراً کلمہ نکلا اور دنیا سے رخصت ہو گئے۔ میرے بھائی، آج اصلاح معاشرہ کی ضرورت ہے۔ کیا آپ اپنے معاشرے اور سماج کے اندر پھیلی ہوئی برائیاں، شادی بیاہ ہی نہیں رہ گیا ہے بلکہ ان پانچ ستونوں پر قائم جس پر پوری اسلام کی عمارت قائم ہے، ان پر گفتگو ہونی چاہیے۔ یہاں علماء بیٹھے ہیں، ائمہ بیٹھے ہیں، ذمہ دار بیٹھے ہیں، میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ اصلاح معاشرہ کے لیے جہد مسلسل کیجئے۔ اجلاس کر لینے سے نکڑوں پر جلسہ یہی نہیں ہے، آپ کو جہد مسلسل کے لیے یہاں سے تیار ہو کر کے جانا پڑے گا۔ جو بیماریاں، جو رسم و رواج، جو گناہ ہماری زندگیوں میں نسلوں سے چلے آ رہے ہیں، ان کے خاتمے کے لیے جہد مسلسل کرنا پڑے گا۔ اور وہ پانچ چیزیں جس پر اسلام کی پوری عمارت کھڑی ہوئی ہے، اپنی قوم کو بتلانا پڑے گا کہ عقائد کی اصلاح کرو اور عبادت کے اندر سدھار پیدا کرو، اخلاق کے اعلیٰ نمونہ بننے کی کوشش کرو۔ معاملات اور معاشرت یہ پانچ ستون ہیں جس پر اسلام کی بنیاد کھڑی ہوئی ہے۔ اس پر لوگوں کو جاگرن لوگوں میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے۔ آج ہم سب کے صدر باوقار، متحرک و فعال قیادت رکھنے والے والد بزرگوار کا یہ دن اور رات کی یہ فکر ہے کہ ہماری قوم کے اندر جو معاشرے اور سماج کی بنیاد پر جو خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں، ان کو کس طریقے سے دور کیا جائے۔ لہذا انہوں نے ہم لوگوں کو اکٹھا کر کے یہ صدا دی ہے کہ آپ جائیے لوگوں میں، اور جو جمعیت علماء کے کارکردہ ہیں، محبت رکھنے والے ہیں اور ان سے تعلق رکھنے، ان کو کھڑا کیجئے کہ صوبائی اور ضلعی اور مسجدوار کمیٹیاں اور یونٹیں بنا کر کے پورے 365 دن لگ کر کے محنت کریں، کوشش کریں۔ آپ جس طرح نماز پڑھتے ہیں، آپ جس طرح روزے رکھتے ہیں، آپ جس طرح حج کو عبادت سمجھتے ہیں، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو عبادت سمجھ کر کے کام کرنے کی آج ضرورت ہے، اور یہی مومن مردوں اور مومن عورتوں کی صفات بیان کی گئی ہے۔ قرآن کہتا ہے مومن مرد اور عورتوں کی صفات میں سے بنیادی صفت یہ ہے کہ یامرہم بالمعروف و ینہاہم عن المنکر، کہ یہ امر بالمعروف کا حکم کرتے ہیں اور نہیں عن المنکر سے روکتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی، آج دنیا میں تباہی اور بربادی کے جو ذریعے قائم ہیں، ہم اپنی قوم کو یہ بتا دیں کہ ہمارے پاس رسول اللہ کی سنت، رسول اللہ کا دیا ہوا معاشرہ اور سماج ایسا بنیادی چیز ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اس معاشرے اور سماج کے سامنے نہیں ٹک سکتی۔ حضرات صحابہ کرام نے 13 سال تک اللہ کے نبی سے یہی سماج اور معاشرہ لیا، اور اللہ کے نبی نے اسی پر محنت کیا، اور اس محنت کا نتیجہ یہ نکلا کہ اسلام مکے کی گلیوں سے نکل کر کے مدینہ میں پہنچ گیا، اور مدینہ سے نکل کر جزیرۃ العرب میں پہنچا، اور جزیرۃ العرب سے نکل کر کے ساری دنیا کے اندر پہنچ گیا۔ اور جیسے بڑھا ہے اس کی طاقت کا اندازہ یہ ہے کہ اس معاشرے اور سماج میں طاقت یہ ہے کہ اس زمانے کی سپر پاور طاقت قیصر و کسریٰ کو زمین کے اندر دفن کر دیا۔ اس لیے میرے بھائی، ہم تو بہترین معاشرہ اور سماج رکھنے والے لوگ ہیں، ہم اس معاشرے کو زندہ کریں۔ ساری دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں آپ کے بم اور ایٹم بم میں وہ طاقت نہیں ہے جو اللہ کے نبی کے دیے ہوئے سماج اور معاشرے میں طاقت ہے۔ اس لیے پھر جاگیے، پلٹیے، سوچئے، بیٹھیے کہ ہمارے نوجوان کہاں جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں، ہماری بچیاں کدھر جا رہی ہیں۔
इर्तदाद का शिकार हो रही हैं, गैरों के हाथ का खिलौना बन क्यों बन रही हैं? क्या उनका बनना हमारी कोताहियों का नतीजा है या नहीं है? अगर नहीं है तो आप खुश रहिए, और अगर है तो सोच करके बैठिए और उसका सत्यवाद करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए और अपनी मर्दियात पर चलना आसान फरमाए। वह आखिर दावाना दोस्तों, आप देख रहे हैं एनबी मीडिया यूट्यूब चैनल। इस तरह का वीडियोस आपको मिलता रहेगा, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और इस वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना। फिर मिलते हैं एक और अच्छी वीडियोस लेकर, तब तक इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।